के नाज़रीन हम लोग आए हैं अम्ब्रेला वाटरफॉल में, अब्बोत्ताबाद की तरफ है ये। हवेलियाँ से गुजरते हुए जॉब की तरफ अम्ब्रेला वाटरफॉल बहुत ही लुत्फ़ जगह है। वो नाज़रीन ये देखने से ताल्लुक़ रखती है। ये देखिए अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, ये देखिए पानी इस तरह आ रहा है जैसे बारिश आ रही है। हमारे मुंह पे पानी पड़ रहा है, पता चलता है जैसे बारिश की। अगर आपको नज़र आ रही है तो एक एक मंज़र हम लोग सेव कर रहे हैं, एक एक मंज़र की वीडियो बना रहे हैं आपके लिए, ताकि आप देखें, लुत्फ़अंदोज़ हो, इंजॉय करें। हमारा दिल नहीं कर रहा कि एक भी लम्हा जो है हम लोग वो बगैर वीडियो के गुजारे।